Assalamu alaikum everyone. I hope you guys are fine and doing great in your life. So today's vlog is about our recent tour towards the Ratti Gali and Neelum Valley. Before I start my journey toward Ratti Gali and Neelum Valley, just check the views of Ratti Gali and Neelum Valley. These views are for you specially. After that I will start my journey towards Ratti Gali. Just enjoy the views. Viewers, we are ready to depart from I-8 Markaz to Ratti Gali. So everyone taking his luggage outside the shop. इस वक्त हम कोहाला पुल क्रॉस कर आए हैं, ठीक है। मुजफ्फराबाद के मुजफ्फराबाद में तकरीबन हम पहुंच गए हैं। तकरीबन 20 मिनट आगे रास्ता है और फिर हम मुजफ्फराबाद पहुंच जाएंगे। ये देखें हमारे बाइक पूरे खड़े हैं, बाकी लोग भी यहाँ पे खड़े हैं। 2 पर्सन हमारे पीछे रह गए हैं, वो आ जाए तो फिर हम लंच करेंगे और फिर आगे ट्रैवल करेंगे रत्ती गली के लिए। तब तक आप वेट कीजिए और थोड़े से व्यूज़ एंजॉय कीजिए। इस वक्त हम मुजफ्फराबाद सिटी क्रॉस कर आए हैं। अब हम आगे निकलेंगे जल्द से जल्द रत्ती गली क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट है। हमने इसलिए मुजफ्फराबाद को स्किप किया ताकि हम मंजिल पे पहुंच सकें जहाँ पे हमें स्टे करना है रात को। कुछ मुजफ्फराबाद की व्यूज़ आपको जल्दी जल्दी चेक करना है।
मुजफ्फराबाद से थोड़ा सा आगे आए, राइट साइड पे नीलम वैली के पास बहुत ही खूबसूरत आबशार है। ये बैक पे आपको नज़र तो आ रही होगी, तो यहाँ का विजिट लाजमी करें। जी व्यूअर्स, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं अटमुकाम, और अटमुकाम से तकरीबन थोड़ा सा आगे है दुआरियाँ, और फिर हमने ऊपर जाना है रत्ती गली लेक। टाइम काफ़ी हो गया था तो हमने कहा कि क्यों ना स्टे कर लिया जाए। कैंप हमने इंस्टॉल कर लिया है नीचे, अभी नीचे जाके आपको दिखाएंगे कि कैंप का क्या सीन है। लेकिन अभी हमने खाना ऑर्डर किया है, खाना खाने के बाद बारबेक्यू पार्टी चलेगी, तब तक हम वेट कीजिए और हम डिनर कर लेते हैं। जी खाना हमने खा लिया, खाना खाने के बाद अब हम नीचे आए हैं। कैंप हमारा लग गया है। कैंप के साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि जी हमें दो जो हैं पर्सन्स, उन्होंने हमें, वो हमारे ग्रुप में अभी न्यू है, ठीक है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया इस टूर पे। तो आइए पूछते हैं कि वो कैसा फील कर रहे हैं हमारे साथ ट्रैवल करके। चलते हैं उनके पास। जी वर्ड, ये है हमारे इफ्तिखार भाई, इन्होंने हमारे ग्रुप को न्यू ज्वाइन किया है। ये इस्लामाबाद से हमारे साथ आए हैं यहाँ तक ट्रैवल करके। तो इफ्तिखार भी कैसा फील कर रहे हैं आप? अच्छा फील कर रहा हूँ, बहुत मज़ा आ रहा है। ठीक है, दरिया के किनारे बैठ के क्या? दरिया के किनारे बहुत ठंडा मज़ेदार मौसम। और इसके साथ साथ अरशद भाई ने, शायद अरशद, इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। ये भी हमारे ग्रुप के न्यू मेंबर हैं, इनको हम वेलकम करते हैं। पता नहीं आगे ये हमारे साथ ट्रैवल करेंगे या नहीं, लेकिन आज का कुछ बताएं कि क्या आपकी ट्रैवल करके बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया मुझे तो, और बड़ा अच्छा लग रहा है। अभी हम बैठे हुए हैं दरिया के किनारे, तो ज़बरदस्त। अभी इसके बाद बारबेक्यू का प्रोग्राम है, अभी वो करेंगे। लेकिन ये फसी को मिस कर रहे हैं क्योंकि फसी साहब गायब हैं, उन्होंने टिक्के बनाने थे। अब हम कभी उनको ढूंढने निकलेंगे कि वो कहाँ गए। मॉर्निंग एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम। ब्यूटीफुल प्लेस ऑफ पाकिस्तान, नीलम वैली। इस वक्त हम मौजूद हैं अपने कैंप में, और फ़िलहाल कुछ लोग सो रहे हैं और कुछ लोग उठ गए हैं। कुछ ही देर में अब हम नाश्ता करके यहाँ से निकलेंगे आगे रत्ती गली के लिए। जो लोग सो रहे हैं बेचारे अभी तक, ये देखें आपके सामने हालत देखें इनकी। ये दावे कर रहे थे कि हम सुबह 6 बजे उठ जाएंगे, लेकिन इस पाकिस्तानी वहाँ में कसूर इनका 6:30 हो रहे हैं और ये अभी तक नहीं उठे। खैर हमारा क्या, आए ज़रा आपको थोड़े से बाहर के मॉर्निंग के व्यूज़ चेक कराते हैं नीलम वैली के, और कुछ इन्फॉर्मेशन भी देते हैं इंटरेस्टिंग से।
जी हाँ व्यूअर्स, हम कैंप से बाहर आ गए हैं। अच्छा, जो इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन की मैं आपको बात कह रहा था, इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है कि जी ये जिस जगह पे हम मौजूद हैं इसका नाम है अटकोकाम। नीलम वैली की ये एक प्लेस है जहाँ जिसका नाम है, और ये मेरे बैक साइड पे आप देख सकते हैं कि दरियाई नीलम बह रहा है, और शोर से आपको पता भी लग रहा होगा कि इसका प्रेशर कितना ज़्यादा है पानी का। और इसके साथ साथ बैक पे जो आपको पहाड़ नज़र आ रहा है, ठीक है, वो सारा इंडिया है, भारत। और ये जो दरिया है बीच में, ठीक है, ये इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में बॉर्डर का रोल प्ले करता है। जब हम यहाँ रात को एंटर हो रहे थे तो काफ़ी सिक्योरिटी टाइट थी, लिहाजा जब आप आएँ तो कोशिश करें कि दिन के टाइम में ट्रैवल करें, रात का ट्रैवल ना ही करें तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी आपको थोड़े से व्यूज़ चेक कराते हैं यहाँ से दरिया की, और अर्ली मॉर्निंग के सीन्स क्या है ज़रा चेक कीजिएगा। वेलकम वंस अगेन। इस वक्त हम रत्ती गली के ट्रैक पे पहुंच चुके हैं। पीछे हम ट्रैक अभी क्रॉस करके आए हैं। बहुत ही टफ ट्रैक है, मींस इम्पॉसिबल सा लग रहा था, लेकिन यह है कि हम काफ़ी हद तक आगे आ गए हैं। लेकिन यहाँ के थोड़े से आपको व्यूज़ चेक कराते हैं। पानी दाया ज़बरदस्त किस्म का पानी है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप पीछे मेरी बैग पे। आपको थोड़ा सा व्यूज़ चेक कराते हैं।
तो नहीं बोल रहे जी वो सब क्या करना खुशी में आ गई जी ना यो हनी सिंह इन सारों को यो हनी सिंह ऊपर जाके पूरे बेस कैंप पे हम रत्ती गली के पहुंच के हम ऊपर जा रहे हैं। कुछ भाइयों को मेरे ख्याल से जब भी आए यहाँ पे जब भी आए डांगरी लेके आए बस बिल्कुल माइंड नहीं करना, ठीक है। जब आप आएँ तो पेट्रोल डाल के आइएगा अपनी गाड़ी के अंदर, मीन्स के खा पी के आइएगा और बाकी चलते हैं आगे। व्यूज़ थोड़े से देखें आप। हम रत्ती गली पहुंच चुके हैं और आप भी आएँ, बहुत आपको मज़ा आएगा। तो हमने देख लिए हैं व्यूज़ और आप भी को भी चेक कराते हैं व्यूज़, देख लें। रत्ती गली में हमारे साथ जो लोग मौजूद हैं इनके तफसीलात क्या है यहाँ पहुँच के, ऐसा क्या कहना चाहेंगे रत्ती गली? सबसे पहले तो रत्ती गली जब भी आए तो आप पैकिंग में आए, बिल्कुल जैकेट वगैरह लेके आए, सारा सामान वगैरह लेके आए, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा है। ट्रैफिक नहीं ज़्यादा है। नेक्स्ट यार मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ का नाम रत्ती गली क्यों है। यहाँ पे एक मुग़ल बादशाह बाबर हुआ करते थे। जब वो यहाँ से गुजरे फतवाहत करते हुए तो यहाँ पे एक औरत थी, उसका नाम रत्ती था, जो उनको पसंद आ तो वो यहाँ पे डेट्स मारा करती थी, जिसकी वजह से यहाँ का नाम रत्ती गली पड़ गया। ठीक हो गया, ये फिलासफी है। दोस्तों जब भी रत्ती गली आए, यहाँ का पानी ग्रीन कलर का है। जो दूर से देखें तो ऐसे नज़र ही नहीं आया ना वीडियो में उन लोगों को, है ना। जी हाँ, इस वक्त हम हाइकिंग करने के बाद रत्ती गली पहुँच गए हैं। रत्ती गली लेक नीलम वैली की बहुत ही खूबसूरत और मुनफरिद सी जगह। काफ़ी मेहनत के बाद और काफ़ी थकन के बाद हम यहाँ पहुँचे हैं।
बहुत ही ज़बरदस्त व्यूज़ है। अगर आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा काफ़ी थकावट वाला सफ़र है। बाकी आज का व्लॉग यहीं तक, अब नेक्स्ट टूर के साथ मुलाकात होगी। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।